सो वन लैसन है टाइम फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों फॉर्मल टाइम यूज़ करोगे मान लो ऑफिस है कोलीगस बॉस है इनफॉर्मल तो so, टाइम देख दे आएगा फ्रेंड्स फैमिली कर सकते हो सो पहले अभी कुछ देखते हैं वोकैबलरी दूअर क्लॉक आएगा दूरन क्लॉक्स देख सकते हो फैमिले ई एन बना पढ़ाई

हमेशा यही आएगा व्हाट टाइम इज इट या फिर टाइम की ट्रांसलेट कर सकते हो और जो कोई भी क्वेश्चन कोईलशन नहीं है एक ही सिचुएशन दोनों यूज हो सकते सो so, पहले means informal आ जाएगा ट्वेल्व ओर क्लाक ट्वेल्व ओर क्लाक मीन इनफॉर्मल टाइम जो है एसिस नाइन ओवर एसिस नाइन ओअर आ जाएगा नाइन ओ एस एसिस एल हुआ, ग्यारह गए न एसिस अफर सिंपल है नहीं है या फिर एस एस वायर दो एस से दस वजी चार और एस एस फू बारह वज गए ठीक है सो इन्हें सिंपली नैक्सट एड कर सकते हो ट्वेंटी फोर आवर क्लाक ट्वेंटी फोर आवर क्लाक डे टू डे

फरदर है so, तो मतलब हों न ना मतलब होंगे कुछ चीज जी टाइम गुजर गया बाद फोर अभी यूज करा कलॉक जरा बारह वर्ड हो ना बारह का हिस्सा लैफ्ट साइड से फोर यूज होगा खब्बे पास और जो बारह तो सूई तुम कह लो टाइम सुई क्रॉस कर गई है बारह तो राइट साइड यूज करते हैं नाख बाद फॉर एग्जाम्पल एसिसनुन चार बज के दस मिनट हो एकदरी एक टाइम दस दूसरा कह सकते हो एसिसनूचन नीय नाख तो बाद दस मिनट हो गए लास्ट ऑप्शन जी इन कामन नहीं वैसे मतलब है वैसे फोर का मतलब समझने से यूज कर अदरवाइज अगर टाइम दसने सो ए दोनों ऑप्शन बेस्ट जान पहले दोनों ठीक है इन्हना नेक्स्ट हम उसे दिखाएंगे फर्तल फर्तल आप यूज कर देना सवाल ठीक है ठीके? फर्तल आ जाएगा सवाल ही आएगा फर्तल ना आ जाएगा तो बेसिकली राइट साइड ले, और फर्तल फोर अस लिखा पौने ली पहले अभी देखने फर्तल ना सो इन दिस एग्जैक्ट जो टाइम यूज कर सकते सवा पांच ली ए लास्ट ऑप्शन है एस फर्तल ना फून सवा हो गया

या सेकंड बेस्ट टर्म की है एसिस फुनफूनफुलफियो दिशमेनूथन बज के पताली मिनट या ए थर्ड बेस्ट ऑप्शन यह आ जाएगी एसिसमेनूथन फोर सिक्स पंद्रह मिनट रहते हैं और यह जी लास्ट ऑप्शन है यह अभी बी यूज नहीं करा एसिस में जन तो बाद पैंताली मिनट हो ऑप्शन है बेस्ट ऑप्शन अगेन गएगी फर्तल फोर क्या आएगा बारह तो सुई राइट साइड पे है टाइम वाली या मिनट वाली स्पेसिफिकली मिनट वाली और अगर बारह तो लेफ्ट साइड पे है खबर पास से है मिनट वाली सुई तो फिर आप लिखा फर्तल फोर क्वार्टर पास और एक क्वार्टर टू है अगर इंग्लिश लोगे क्वार्टर टू सिक्स और क्वार्टर पास सिक्स आएगा सवा छाख सिक्स ठीक है सो so, तो उसके तो तो बाद एक टर्म आएगी हाल हाल में अभी इंग्लिश वैसे लिखना टर्म हाफ पास थर्टी मतलब छः बज के तीह मिनट होने लेकिन जब तुम जमन लिखोगे तो, तो, तो नेक्स्ट थर्टी मिनट्स आ ऐसे एस इज हाल जी मन के मीन कह रहे जी तीह मिनट रहते हैं सत्त बजे ठीक है एस इज जिक्स मेनूतन

या वी फील वो रिश्ते की टाइम है ऐसे फर्तल नाक जीवन हुआ फर्तल नाक जीवन सवा सात या ऐसे जीवन हुआ फुल फ्रेन में नूत ये दो टाइम उसी ज्यादा यूज कर ठीक है नेक्स्ट आ जाएगा 20 मिनट्स के अंदर अठ वजन बेस्ट ऑप्शन के लिए देगी तेरे लिए लास्ट जी ऐसी स्वांसिश मेनूतन फोर आख फोर अभी क्या क्या खब्बे पास आएगा 8 बजने तो पहले 20 मिनट रहंदे ने या ऐसी जी बनू फी एजिश मिनटन है भी हो सकती है ऑप्शन या ऐसी फी एजिश मिनटन nach 7 लेकिन बेस्ट अपन लगांगे लास्ट जेडी कि 20 मिनट रहंदे ने 8 बजे ठीक है एसिस फी एजिश मिनटन 4 8 अकॉर्डिंग 4 आ जाएगा थोड़ी देर में चलो अगर भी टाइम किसी को पुछ रहे हो या तो किसी टाइम दस रहे हो तो जब तक अपना ज टाइम मैच नहीं करना क्लॉक कड़ी थोड़ी खराब है फिर तुम दस जी सत्त बज के किन्ने मिनट हो गए सतवंजा अदरवाइज मैं ये कह थोड़ी देर चठ बजे तो थोड़ी देर लिए टर्म यूज़ करा अर्ज फोर एस इज खुरस फोर आखत थोड़ी देर अठ बजे दिन ठीक है एस सिचुएशन यही बेस्ट आंसर है या फिर एस इज दाय मेनू तन फोर आखत यह भी हो सकता है

उस आ जाएगा वोकैबलरी है ताइ टाइम अगर मान लो मैं फॉर्मल टाइम मैं नहीं करना चाह रहा सो मैं टाइम है वो यूज कर लाँगा फिर तो दसेगा कि मैं किस टाइम की गल कर रहा मोगनज है या अम मोगन दो तरह लिख सकते हो टाइम अगर एस ना लिखा एम छोटा आएगा और अम यूज नहीं करा अगर एस नहीं लिखना फिर तुम तो लिख सकते हो अमोगन इश एस ए मोगन स्वाए आय मोर्निंग मैं दो खाना

दोपहर में मैं किताब पढ़ना ठीक है तो मीन से तो किताब पढ़ रहे हो या इशलेजाज थर्ड आ जाएगा नाख नाख नतलब ना अ बाद है। दुपेर। दुपेर तो की है, एक तो लैके शाम बजे तक नाख मिताग या फिर अम नाख मिताग इशीले नाख मितागज क्रिकेट शाम दोपहर मैं आफ्टरनून में क्रिकेट खेलना

क्योंकि नाख्त जन नाउन है दर्ड so, केस तो के के है पढ़िया नहीं है फिलहाल रख सकते हो कि नाख के आएगा इन देर बाकी चारों टाइम जब तो वापिस देखोगे अम आमेन अम नाख मिताग अमिताग आम औगन ये आर ठीक है पर आएगा क्योंकि मसकुलर नाउन है नाउन है नाख नाइट ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਰ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਲੱਗਦਾ ਆਏਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਖਸ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸ਼ਲਾਫੇ ਨਖਸ 5 ਟੰਦ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਖੰਡੇ ਸੋਣਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰੈਫਰਸਲ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਲਓ ਟਾਈਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਹੋਇਤੇ ਟੂਡੇ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗੈਸਟਰ ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਹੈ ਫੋਰ ਗੈਸਟਰ ਆਏਗਾ ਪਰਸੋਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਵੀ ਪਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮੋਰਗਨ ਆ ਜਾਏਗਾ ਕੱਲ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ उपमोगन परसों आनेला पसों परसों परसो की ये संडे है यू नो होने लिए अपन यूज करेंगे उपमोगन और कल यूज होएगा मोगन सैटरडे या फर्दर होर दूसरी वोकैबुलरी दे सकते हो येट्स मीन हुन नाउ बाल्सून जल्दी दी गिनाओ साइड मीन सही टाइम सही समय और इमर आ जाएगा ऑलवेज हमेशा ऑफ्ट अक्सर नी So, एडवर्ब ने, ने. क्यों ऐड करते हैं एक्स्ट्रा इनफोरमे ऐड करना ठीक so, है जलतन, और मन शुमाल आ जाएगा समटाइम्स कद रिवाइज कर सकते हो सो यह टास्क आ जाएगा एक्सरसाइज का वारी वारी दसो कि पहले आएगा कि यूज़ कर सकते Fünf nach sieben. Es ist Fünf nach sieben. Es ist vier nach sieben. Perfekt. Wie ist die Länge, Es ist halb neun. Halb neun. Es ist Fünf nach Fünf nach vierzehn. As she is same for who same saying? Yes. Say same. ask yes. <laughs> Second, after he says, say nothing. Not say, Okay. That's what you're talking about. That's what I'm to. That's

ਉਹਨੇ ਜੇਕਰ ਅਮ ਲਾਉਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਐਮ ਵੱਡਾ ਲਾਣਾ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਲਾਉਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਕੀ ਆਰਟੀਕਲ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਰਟੀਕਲ ਆ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਨਾਉਨ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਨਾਉਨ ਜਰਮਨ ਨਾਉਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵੱਡਾ ਲੈਟਰ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਸt ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਗੁੱਟਨ ਮੋਰਗਨ ਕਹਿੰਗੇ ਤਾਂ ਤਾਂ ਮੋਰਗਨ ਗੁੱਟਨ ਮੋਰਗਨ ਹਮ ਤਾਂ ਲੱਗ ਨਹੀਂ ਰਹਾ ਤਾਂ ਮੋਰਗਨ ਵੱਡਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਐਮ ਵੱਡਾ ਹੋਏਗਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਗੁੱਟਨ ਮੋਰਗਨ ਜੇ ਫਿਰ ਐਮ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਿੱਚ ਕੀਕ ਤੁੱਕ ਬੇਗ ਗੋਲ ਮਾਰਗ ਅਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਆ ਮਾਰਗ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਮ ਵੱਡਾ ਲਿਖਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਉਹਨੇ ਉਸੇ ਵੱਡਾ ਵਿਲੇਜ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਵਿਲੇਜ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਲਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਵੱਡਾ ਹੀ ਲਿਖਣਾ ਠੀਕ ਨਾਉਨ ਜਿੱਥੇ ਆਏਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਗਰੁੱਪੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਟਾਸਕ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਫੀਡੈਂਸ ਵਧੇਰ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਅچھے ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀਕੈਂਡ ਆਫ ਆ ਰਿਹਾ ਕੱਲ 2 ਦਿਨ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਪੜਿਆ ਉਹਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਰਿਸਰਚ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਲੈਸਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ 80% ਚਾਂਸ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ 80% ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਓਗੇ 24 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਯਾਦ ਰਹੇਗਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਦੇਖਣ ਨਾਲ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 20 ਲੈਸਨ ਛੱਡਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਉਹ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਉਹ 80% ਚਾਂਸ ਨੇ ਤੁਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਓਗੇ 2 ਦਿਨ 4 ਦਿਨ ਦੀ ਗੇਮ ਬੜੀ ਦੂਰ ਹੈ ਸੋ ਹਰ ਵੀਕਐਂਡ ਤੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਪੜਿਆ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸਾਰਾ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰੋ ਔਰ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ सोवीकेंडा तो टास्क यही है सारे काैसन ने तो सारे कोशिश करनी है रिवाइज करने इना टाइम नहीं लगेगा वैसे दो दो तीन तीन घंटे लाओगे तो ईजीली क्लीन हो जाएगा